हेलो दोस्तों, मैं एजेटस से। ये नोकिया TA1030 मॉडल है। इसको गूगल सर्च कीजिएगा तो आपका 3310 यानी 3310 इसका मॉडल है। इसका डिस्प्ले कनेक्टर जो है पानी में जाने के कारण थोड़ा ख़राब हो गया, मतलब जंग लग गया है, जिसको रिप्लेस कर रहे हैं सेम बोर्ड से डिस्प्ले कनेक्टर निकाल करके और उसको लगाएंगे। देखिए, मैंने पहले से निकाल के रखा था, जिसको साफ कर रहे हैं। सभी पिन पे रांगा चढ़ा लें। बुलवर का टेम्परेचर देख लीजिएगा और इसको एकदम सेम रख के पिन के पास रख के बुलवर का जो हीटिंग है ये कनेक्टर पे नहीं आना चाहिए, मतलब इसके अगल बगल में ही हीट करना है, जिसके गर्म से ही ऑटोमेटिक बैठ जाएगा। अगर सिल्वर टेप है तो उसको भी लगा करके आप कर सकते हैं कनेक्टर पे, जिससे कनेक्टर जले नहीं। हीटिंग नॉर्मल रखना है, ज़्यादा नहीं। जैसे कि देख सकते हैं, ये मेरा पूरी तरह से लग चुका है। सब पिन को चेक कर लें कि एक दूसरे से जुड़ा हुआ तो नहीं है, मतलब एक सोल्डिंग दूसरे पे तो नहीं लगा हुआ है। सबको फ्रेश कर लें सोल्डिंग आयरन की मदद से। थिनर या पेट्रोल को लेकर के इसको पूरी अच्छी तरह से वॉश कर लें। हल्का सा पिन जो है कि एक साइड से घसका हुआ था, उसको फिर से ठीक कर रहे हैं। जब तक चारों तरफ से देख ले कि एकदम एक्यूरेट बैठे, उसके बाद ही कनेक्टर को फिट कीजिए। मैं बार बार बोल रहा हूँ कि हीटिंग कनेक्टर पे ना करें, इसके आसपास करें। और ठंडा होने का वेट करें। जब ठंडा हो जाए उसके बाद डिस्प्ले को फिट करके कनेक्टर में लगा करके चेक कर लें।
ये कीपैड पत्ता है, इसके में भी पत्ता लगा हुआ है। ओके दोस्तों, बहुत इजी स्टेप था, आराम से करें, बारीकी से करें, हो जाएगा।